किचन अमित किचन पे आप सबका स्वागत है। आज फिर मैं कुछ नया लेके आया हूँ आप लोग के लिए। तो आज मैं पनीर टिक्का सब खाया तंदूर में, मैं आज फ्राई में करूँगा क्रिस्पी पनीर टिक्का। ठीक, उसके लिए क्या क्या चाहिए मैं आपको इंग्रेडिएंट बता रहा हूँ। ग्रीन चिल्ली चॉप किया हुआ, ग्रीन कोरिएंडर लीव्स, क्यूमिन सीड रोस्टेड किया हुआ है, चाट मसाला, जिंजर को बारीक कटा हुआ है, किचन की रेड चिली पाउडर और गरम मसाला। और ये पनीर को मैंने मैश करके रखा हुआ है, और ये पापड़ और ये पेस्ट बाइंडिंग के लिए बना के रखा हूँ। इसको अंदर स्टफ करूँगा। तो ये मैं बॉईल करके रखा हूँ। अब मैं इसे थोड़ा सा टॉस करके इसका बना लूँ मैं इसको पहले। चलिए तो मैं दिखाते हैं इसको पहले क्या करना है। ऑयल डाला हूँ मैं फ्राई पैन में। सबसे पहले मटर को के अंदर डाला, फ्राई हुए, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर, थोड़ा चाट मसाला, थोड़ा किचन की, थोड़ा सा सॉल्ट, ये बन चुका। अब मैं ऑफ कर रहा हूँ। ये मटर आ चुका है, मटर बन चुका है। अब मैं इसे मैश करने के लिए मैश करना है। मैं इसके अंदर मसाला डाल रहा हूँ, मटर पेस्ट, इसको कूट लेना। ये मैं इसे मैश कर चुका हूँ। अब इसमें बॉल में डालना है मुझे। इसके साथ थोड़ी सी चॉप ग्रीन चिली, थोड़ी सी चॉप कोरिएंडर लीफ, थोड़ी सी चॉप जिंजर। बस मिक्स हो गया मेरा। अब मैं दूसरा बाउल में ये मैश किया हुआ पनीर इसमें डाल रहा हूँ। ये जो मैं रोस्टेड किया हुआ है क्यूमिन रखा हूँ, इसके अंदर डाल रहा हूँ। इसके अंदर चॉप कोरिएंडर लीफ, ग्रीन चिली चॉप किया हुआ, जिंजर चॉप फाइन चॉप करके रखा हूँ, ये इसके अंदर डाल दिया। चाट मसाला, किचन किंग, गरम मसाला, रेड चिली पाउडर, सॉल्ट। अब मैं इसके साथ अच्छे से भून देता हूँ।
ये मेरा पनीर भुन चुका, ये भी बन चुका। अब मैं इस जो पापड़ है इसको फ्राई करके रखा हूँ, अब इसे मैं इसको शूट कर लेता हूँ। ये चूर कर चुका हूँ। मुझे क्या करना है, ये पनीर जो भुना हुआ है इसे मैं पहले ऐसे करके इसके अंदर स्टफ करूँगा। ये जो पीस का मसाला मैं बना हुआ इसके अंदर थोड़ा सा डाल के इसको मैं चुका। अब इसे क्या करना है, जो पेस्ट है इस पेस्ट के अंदर मैं ऐसे लगा रहा हूँ। ये हो गया। ये जो पापड़ है इसके अंदर डालूंगा चारों तरफ अच्छा सा। ये देखिए, फिर ये किया, फिर इसके ऊपर ये जो पापड़ मैंने मैश किया इसके ऊपर लगा दिए। ये मेरा तैयार है। अब मैं इसे फ्राई करने जाऊँगा। चलिए, तो मैं फ्राई पैन में तेल डाल चुका हूँ, तेल भी गर्म हो चुका है हीट। अब मैं इसे ये जो पनीर टिक्का है इसको मैं इसके अंदर डाल रहा हूँ फ्राई करने के लिए। ये फ्राई हो रहा है।
पापड़ देने का वजह ये है जो ये थोड़ा क्रिस्पी टाइप का हो जाए। अगर पापड़ नहीं है या पापड़ देना नहीं चाहते तो कॉर्नफ्लेक्स भी दे सकते हैं। इसमें क्रिस्पीनेस लाते हैं पापड़ या कॉर्नफ्लेक्स। फ्राई हो रहा है, बस थोड़ा देर में मेरा फ्राई कंप्लीट हो जाएंगे। अच्छे से गोल्डन कलर लाना है इसे। ये मेरा पनीर टिक्का रेडी हो चुका है, क्रिस्पी पनीर टिक्का। अब मैं उठाने वाला हूँ ऑयल से। ये फ्राई हो चुका है, सुंदर गोल्डन फ्राई। अब इसको क्या करना है, ये देखिए पनीर टिक्का तैयार है, क्रिस्पी पनीर टिक्का है। ये काट दिया मैंने। चाहे तो आप ना कटे, लेकिन ये मैं काट के थोड़ा सा इसके ऊपर हल्का सा चाट मसाला और हल्का सा चॉप जिंजर और कोरिएंडर लीव्स। ये मेरा तैयार है क्रिस्पी पनीर टिक्का। आप अपना घर में बनाइए और मुझे कमेंट ज़रूर करें।